गाइस, क्या आप जानते हो कि हमें हिचकी क्यों आती है? डोंट वरी, मैं आपको बताती हूँ। एक्चुअली गाइस, हमारे बॉडी के अंदर जो डायफ्राम होता है, जो हमें एयर को एक्सहेल एंड इनहेल करने में मदद करता है। तो जब हम एक साथ बहुत सारे एयर्स को इनहेल कर लेते हैं एंड उस टाइम जब हमें एसिडिटी या गैस की प्रॉब्लम हुई रहती है, तो हमारा डायफ्राम स्क्वीज हो जाता है, यानी सिकुड़ जाता है। इससे हवा फेफड़ों में भर जाती है और एट दैट टाइम हमारे लंग्स में जाने वाली हवा को प्रॉब्लम होती है एंड हमारा वोकल कॉर्ड एक आवाज पैदा करता है, इसे हम हिचकी कहते हैं। एंड गाइस, सेकंड मैटर ये है कि जब हम जल्दी या फिर ओवर खाना खा रहे होते हैं, तो हमारा खाना एपिग्लॉटिस में न जाके सेल्डमली वाइन पाइप में चली जाती है। इससे हमारे वाइन पाइप उस खाने को बाहर निकालते हैं, तो उस टाइम हिचकी आती है। अगर आपको इस वीडियो से नया जानने को मिला तो वीडियो को लाइक कर दे और ऐसी अमेजिंग जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब